आपको अल्लाह तबारक व तआला ने फ्रिज लगाने की इस्तिताअत दी तो आप वो लगाकर उनकी मदद करें। अगर वो भी नहीं होता तो छोटा सा एक घड़ा लेकर अपने घर के पास रख दे। रोजाना इतनी मेहनत करना है कि उसमें साफ पानी भरना, ताकि लोग वो पानी पीकर आपको दुआएं दें। अल्लाह के बंदों की मदद करना, हमारी जिंदगी से लोगों को मिलना चाहिए सुकून। आप ये समझते हैं मैं अच्छा रह जाऊंगा, हम आप ये देखते हैं ये धूप की वजह से परिंदों पर हम ये देखते हैं कि परिंदे धूप की वजह से मर रहे हैं। आपका काम है कि आप अपने मोहल्ले में, आपकी छतों पर, घरों पर जितना हो सके पानी रखें, ताकि वो परिंदे जो पानी के लिए फिरते रहते हैं, हर जगह का पानी, जमीन पर पानी था वो आप सूख जाता है। तो आप थोड़ा सा पानी अपने कटोरों में, जो कुछ भी आपके पास सामान बर्तन हो, उसमें रखकर आप छत पर रखें। बेहतर ये होगा कि आप मिट्टी के बर्तन इस्तेमाल करें, वरना दूसरे बर्तनों में और गर्मी पैदा हो जाएगी।